अस्सलाम वालेकुम। देखिए ये फन लोड वॉशिंग मशीन है वोल्टास की, वोल्टास कंपनी की, 14 kg की। अब इसमें कपड़े धो के बताती मैं आपको कैसा धोते। देखिए इसमें कपड़े डाली से हमें देखिए अब इसमें और कपड़े डालेंगे। ये बॉटल में ऐसा दरवाजे को लगाती सो है। इसकी पूरी गैस जाने के वास्ते, नहीं तो कांच फूट जाता। और ये ऐसा स्टैंड पे रखी से है मैं, ये वी शॉप पे मंगाई से है मैं, ये स्टैंड मशीन रखने का। स्टैंड रखने से अच्छी रहती मशीन, नीचे जंग नहीं खाती, वो सड़ती नहीं, वो पानी भी अच्छा जाता ऐसा रखे तो। देखिए मैं अब इसमें कपड़े डाल के आपको धो के बताऊँगी। देखिए मैं पूरे कपड़े डाल दी से इसके अंदर। अब इसको चालू करेंगे मशीन को। देखिए गाइस मैं चालू कर दी से है मशीन को। और ये बहुत अच्छी मशीन रहती है, फन लोड वॉशिंग मशीन। टॉप लोड से भी ज़्यादा फन लोड वॉशिंग मशीन अच्छी रहती है। और अपनी अपनी पसंद रहती है हर एक की, और अपनी अपनी चॉइस रहती। देखिए मैं ऑन कर दी सो है कपड़े डाल के। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम है आपका हमारे न्यू। देखिए गाइस मैं वॉश पे डाल दी सो है कपड़े। अब इसको डिटर्जेंट डालेंगे गाइस इसमें डालेंगे और लिक्विड डालेंगे। लिक्विड डालने से अच्छे साफ होते कपड़े। अंदाजे से डाली से है मैं डिटर्जेंट यूज़ करते सो एरियल का। आप कौन सा करते बताओ। अभी पानी ले रही से, और बहुत एक नंबर मशीन रहती है गाइस, बहुत अच्छी रहती है फन लोड वॉशिंग मशीन। और ये वोल्टास कंपनी की वॉशिंग मशीन बहुत एक नंबर मशीन रहती है। मेरे को तो बहुत पसंद है ये मशीन। इसमें बिस्तर भी धो ले सकते, सब धो ले सकते, हर एक चीज़ धो ले सकते। बहुत एक नंबर मशीन है ये वोल्टास कंपनी की। मेरी तो फेवरेट मशीन है ये फन लोड वॉशिंग मशीन और वोल्टास वॉशिंग मशीन। अपनी अपनी पसंद रहती है, अपनी अपनी चॉइस रहती है। अब इसको वॉश पे डाली से हमें, वॉश के बाद बताती है आपको।
देखिए गाइस, देख सकते हैं कपड़े धोना हो गए सो है, कपड़े वॉश हो गए। अब ये कपड़ों को निकाल लेंगे। देखिए कपड़े धो लिए सो है, सूख गए भी कपड़े, स्पिन भी हो गए, वॉश भी हो गए। अब इसको निकाल लेंगे। बहुत क्लीन, बहुत साफ़ होते से कपड़े। अब इसको ज़रा ये पूरी गैस गए तक इसको ज़रा खुला रखेंगे, ये बॉटल लगा के। देखिए गाइस, कितने अच्छे से साफ़ हुए सो कपड़े, कितने क्लीन हुए सो है, अच्छे से साफ़ हुए सो है, अच्छे से वॉश हुए सो है। बहुत अच्छी मशीन है। वोल्टास की वॉशिंग मशीन बहुत अच्छी रहती सो है गाइस। देखिए कितने अच्छे से साफ़ हुए सो कपड़े, कितने अच्छे से क्लीन हुए सो है, देख सकते हैं आप।